हरिओम। सभी भैया बहन ध्यान देंगे। आसान तरीके से सरगम पलटा अलंकार बजाने के लिए मैंने आपको 5 वीडियो दे रखा हूं। भाग 1, भाग 2, भाग 3, भाग 4, भाग 5। आज पुनः भाग 6 आप सभी के सामने। इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो इसमें आज एक नया अलंकार हम लोग सीखेंगे। इस अलंकार से खराब आवाज भी सुरीली बन जाएगी। आप प्रैक्टिस करेंगे आरोह अवरोह के माध्यम से। सबसे पहले अभ्यास करने के पहले मैंने पहले ही बता रखा हूं, ओंकार ध्वनि का अभ्यास करना चाहिए। पद्मासन में बैठिए, सुखासन में लंबी गहरी सांस लीजिए। अपने सांस को 100 पैसा मानेंगे। 50 पैसा वो, 50 पैसा माँ। लंबी गहरी सांस लीजिए। सबसे पहले 1 नंबर सरगम। सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। इससे आगे मैंने 18 सरगम दे रखा हूं। आज 19 नंबर का आरोह अवरोह सीखेंगे। मेरा फिंगर देखेंगे और इस प्रकार से अभ्यास करेंगे, धीमी गति से, उसके बाद तीव्र गति से। सारे नी सारे गा, सारे गा मा रे गा मा पा गा मा पा धा मा पा धा नी पा धा नी सा धा नी सा रे नी सा। अब वापस आएंगे, तीनों सप्तक को टच कर रहा है यह अलंकार। वापस आएंगे अवरोह में। सा रे नी सा धा नी पा धा मा पा गा मा रे गा सा रे नी सा। तीनों सप्तक में स्वर है इस अलंकार का। पुनः फिर से देखेंगे। सा रे नी सा रे गा मा रे गा मा पा गा मा पा धा मा पा धा नी पा धा नी सा धा नी सा रे नी सा। वापस सा रे नी सा धा नी पा धा मा पा गा मा रे गा सा रे नी सा। इस सरगम को पहले धीमी गति में कीजिए। जब आपका फिंगर तैयार हो जाए तो धीरे धीरे स्पीड बढ़ाइए। इस प्रकार से सारे नी सारे गा मा पा गा मा पा धा मा पा धा नी सा धा नी सारे नी सा धा नी पा धा मा पा गा मा रे गा सारे नी सा। इस सरगम को पहले धीमी गति में करेंगे, इसके बाद तीव्र गति में करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगले भाग में पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।